टॉर्च। कोई तो समझे मुझे, करे मुझे थोड़ा तो सपोर्ट। एंड में सुन ली उसने भेजा मुझे खुशियों का एक बॉक्स। फिर गिरते पड़ते सामने आया छोटा सा एक डॉग। उसकी मुंह, छोटी नोज और उसके रोज जैसे टोज। ऊपर नीचे हो रहे थे छोटे छोटे आईब्रोज। उड़ गए थे मेरे होश, साले को लिया था जब गोद। लैब्राडोर के रूप में घर आया था एक सबसे स्पेशल दोस्त। मेरी शक्ल से लगता था जैसे आया हूँ जंग से। बात भी नहीं करता था मैं किसी से ढंग से। फिर तुझे जरिया बना कर वो आए वन डे। मैं ढूंढ रहा था कंधे और मिले तेरे पंजे। तुझे कैसे ये पता चला